मेरा बर्फ वाला घर कहाँ है? कौन सा है? ये नहीं है, ये रहा। मेरा चॉकलेट वाला घर कहाँ है? कहाँ है? यहाँ है। मेरा पिज्जा घर कहाँ है? अरे वाह, मिल गया। अरे बाप रे, मेरा घर तो गोबर का बना है। मैं तो इसमें जाते ही बेहोश हो जाऊंगा। मुझे अपने घर में आने दो। नहीं, तुम्हारी नाक बह रही है। तुम मुझे अपने घर में आने दो। नहीं, तुम्हारी लाल टपक रही है। तो मुझे आने दो अपने घर में। ठीक है, आने दूंगा। पहले सब लोग लाइक